हेलो फ्रेंड्स, मैं डीकेश कुमार श्रीवास्तव। मैं आप लोग के बीच एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ। ये जो आप देख रहे हैं सुमो टेबलेट, ये पेन किलर बहुत अच्छा पेन किलर है। ये ऑल बॉडी में बहुत अच्छा काम करता है। जैसे पेट दर्द छोड़ के, जैसे माथा दर्द, देह हाथ दर्द, हल्का फुल्का बुखार, अधकपारी, ओटी में दर्द करता हो तो ये टेबलेट आराम से दे सकते हैं। कहीं चोट लगा हो वहाँ भी दे सकते हैं आप। सियाना को पूरी टेबलेट देना है और बच्चे को 5 साल की उम्र के बच्चे को आधा टेबलेट। तो दोस्तों एक बात ध्यान रखें कि गर्भवती महिला को ये टेबलेट नहीं देना है, ठीक है दोस्तों। तो ये दवाई जो है अपने नज़दीकी चिकित्सक से सलाह लेकर के यूज करें। ठीक है दोस्तों। तो आप अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं अगला वीडियो के साथ।